क्या आपको भी रात को खर्राटे आते हैं, जिसकी वजह से आपके पार्टनर परेशान हो जाता है और सुबह आपको लगता है कि आपकी नींद पूरी नहीं हुई और थकावट रहती है और दिन में आपकी झपकियाँ लगती रहती हैं नींद की? तो ऐसा हो सकता है आपको स्लीप एपनिया हो। तो स्लीप एपनिया एक बहुत डेंजरस डिजीज़ है। तो आज मैं आपको बताता हूँ स्लीप एपनिया कैसे होता है, क्यों होता है। तो मैंने आपके लिए एक ये डमी का अरेंजमेंट किया है। तो स्लीप एपनिया बेसिकली 2 प्रकार का होता है। एक होता है सेंट्रल स्लीप एपनिया, जो हमारे ब्रेन से इम्पल्स जाती है। वो इम्पल्स हमारी रेस्पिरेटरी मसल को पूरी तरह जा नहीं पाती और साँस अटक जाता है। दूसरा होता है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, यानी कि जो साँस की नली है, ये जो साँस की नली है, ये वाली, ये पिचक रही है, ठीक है? पिचकने को बोलते हैं ऑब्स्ट्रक्शन। तो इसलिए इसको बोलते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, क्योंकि कोई चीज़ सांस की नली को प्रेस कर रही है बाहर से और दबा दे रही है बाहर से अंदर की तरफ। तो जो सांस की नली का पैसेज है वो नैरो हो जा रहा है, पतला हो जा रहा है। तो सांस की नली जकड़ जा रही है बाहर से दबाने की वजह से किसी चीज़ के। तो उसको हम बोलते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। तो फ्रेंड्स, एपनिया तब बोलते हैं जब आपका 10 सेकंड से ज़्यादा सांस अटक जाए, ठीक है? तो ऐसा हो सकता है कि खर्राटे आपके नॉर्मल हों और ऐसा भी हो सकता है कि खर्राटे आपके बीमारी वाले हों, जिसको हम बोलते हैं एपनिया। तो एपनिया में क्या होता है, 10 सेकंड से ज़्यादा का सांस अटकता है, तो उसको हम एपनिया बोलते हैं। आप देख सकते हैं कि ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया में जब भी सांस अटकता है, अगर आप पेशेंट के ये पल्स ऑक्सीमीटर लगाएंगे तो उसका ऑक्सीजन लेवल कम हो जाएगा, ठीक है? और ऐसा हो सकता है कि एकदम भड़बड़ा के पेशेंट उठ जाए और उसको पसीना आए बहुत और उसका सांस तेज चल रहा हो और उसको समझ में ना आए कि मेरे को सोते सोते क्या होता है, जिसकी वजह से वो डीप स्लीप में नहीं जा पा रहा। तो जो उसकी स्लीप है वो सुपरफिशियल है, फ्रेगमेंटेड स्लीप है, ठीक है? और माइक्रो एराउजल्स होते हैं, जैसे छोटे छोटे बार उसकी नींद खुलती रहती है, तो डीप स्लीप में नहीं जा पाते, जिसकी वजह से वो फ्रेश नहीं होते। तो क्या क्या फैक्टर होते हैं जिनका जबड़ा छोटा होता है, जिसको हम बोलते हैं माइक्रोगेनेथिया, या जबड़ा पीछे की तरफ होता है, जिसको बोलते हैं रेट्रोगेनेथिया, पीछे की तरफ, ठीक है? या टंग जिनकी मोटी होती है। तो मोटी टंग क्या करती है, जब रात को ये सोते हैं तो टंग पीछे फॉल हो जाती है और हमारी जो सांस की नली जहाँ से स्टार्ट होती है लेरिंग्स से, उसको ढक देती है, उसकी कैप को, ढक्कन होता है उसको ऊपर ढक देती है। तो चोकिंग हो जाती है, हवा का जो पैसेज है वो बंद हो जाता है, जिसकी वजह से एपनिया होता है। तो ये आपको मैंने बता दिए हैं। अगर जबड़ा छोटा है, पीछे की तरफ है और आपकी जो टंग है वो मोटी है और सोते टाइम फॉल हो रही है, नेक सरकमफ्रेंस आपकी ज़्यादा है, यानी कि नेक आपकी मोटी है, चौड़ी है, उसका फैट है। तो आप सोचिए ये जो फैट है ये अंदर की तरफ दबाएगा सोते टाइम, क्योंकि हम सीधे सोते हैं, इसलिए एपनिया भी सबसे ज़्यादा सुपाइन पोजीशन में होते हैं जब हम सीधे सोते हैं। तो इसलिए स्लीप एपनिया के पेशेंट बताते हैं कि उनको सीधे नींद नहीं आती, वो करवट से सोते हैं या उल्टे सोते हैं। तो ये फैट दबाता है। वो फैट कब दबाएगा, जब सरकमफ्रेंस ज़्यादा होगी, यानी कि इसकी मोटाई नेक की ज़्यादा है या नेक छोटी है, ठीक है? तो ये सारे रिस्क फैक्टर होते हैं। इसके अलावा जो अल्कोहल लेते हैं, स्मोकिंग करते हैं, या जिनको हाइपोथायराइडिज्म है, थायराइड की गोली लेते हैं, या जिनका लिपिड प्रोफाइल डिवेंस है, या जिनके ब्लड में फैट ज़्यादा है, या जिनकी एज 50 प्लस है, या जिनका बीएमआई बॉडी मास इंडेक्स 35 से ज़्यादा है, ओबेसिटी है। तो ऐसे लोग ये भी बताते हैं कि दिन में इनकी झपकियाँ लगती हैं, ठीक है? जब भी वो रिलैक्स मोड में खाने के बाद जाते हैं तो झपकियाँ लगती रहती हैं दिन भर, क्योंकि उनकी नींद रात में पूरी नहीं होती, इसलिए उनकी जो बॉडी है हमेशा थकी रहती है, नींद मांगती रहती है, नींद पूरी नहीं हुई, नींद पूरी नहीं हुई। तो इसलिए वो दिन में सोते रहते हैं, ठीक है? और थके रहते हैं। ऐसा हो सकता है दिन में उनका जो है हेडेक हो उठने के बाद, या उनकी मेमोरी लॉस हो जाए, या वो कंसंट्रेट ना कर पाएँ पूरी तरीके से। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपको काफ़ी डिटेल में इस डमी के माध्यम से समझाया है कि ये जो नेक का स्ट्रक्चर होता है, जो मैंडिबल का स्ट्रक्चर है, जो टंग का साइज़ है, ये सब भी कैसे स्लीप एपनिया में कंट्रीब्यूट करता है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया करती हैं, क्योंकि सेंट्रल स्लीप एपनिया ब्रेन से होता है। तो 10 सेकंड से ज़्यादा अगर आपका सांस अटकता है खर्राटों के दौरान, तो इसको हम स्लीप एपनिया बोलते हैं। अपने अगले पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि एएचआई क्या होता है, जैसे हम बोलते हैं एपनिया हाइपोपनिया इंडेक्स, जो स्लीप स्टडी के माध्यम से हम देखते हैं। तो अगर इसमें भी मैक्सिमम आपके रिस्क फैक्टर्स आ रहे हों तो आज ही अपने डॉक्टर को दिखाइए, अपना स्लीप टेस्ट कराइए। स्लीप टेस्ट में एएचआई के माध्यम से पता चलेगा कि आपको स्लीप एपनिया है या फिर नहीं है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें फॉलो कीजिए। थैंक यू।